हाय गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करें। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करके ऑल के घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएं। तो रिंगटोन बदलने के लिए सिंपली आपको अपनी सेटिंग ओपन करिए, फिर साउंड पर क्लिक करिए। साउंड पर क्लिक करने के बाद अपना ये और मेरे फ़ोन में ये रिंगटोन है और भी हैं। अभी आपको कोई सी भी रिंगटोन चूज़ कर लेनी है। तो मुझे कौन सी, एक सेकेंड, ये रिंगटोन, और ये देखिए बजेगी भी। तुम छुपा ना सकोगे, मैं वो राज हूँ, तुम भुला ना सकोगे। ये बज रही है, फिर इसको ठीक सही के निशान पे क्लिक कर देना है। ये सिलेक्ट हो गई है। फिर आपको दोबारा बजा के दिखाऊं। ये देखिए तुम छुपा ना दोबारा बज रही है। सकोगे, मैं वो राज हूँ, तुम भुला ना सकोगे। इसको सही के निशान पे क्लिक कर देना है और फिर बाहर निकल जाए सेटिंग से।